हमारे नया घर में और आई हूँ। देखिए इसमें का कंप्लीट हो गया पूरा प्लास्टर, अंदर नीचे भी अच्छा लग रहा है। और ऊपर से आवाज़ आ रहा है, बारिश गिर रहा है ना तो पूरा आवाज़ आ रहा है, इतना आवाज़ करेगा कि पूछिए मत, सोने नहीं सकेंगे ज़्यादा। ये तो कम आ रहा है तो भी इतना आवाज़ कर रहा है, अगर ज़्यादा बारिश आएगा तो सोचे कितना आवाज़ आएगा, मतलब बड़ा बड़ा गिरेगा। तो अभी तो छोटा छोटा बारिश हो रहा है, पतला पतला गिर रहा है मतलब। और 2-3 दिन हो गया लगातार बारिश हो रहा है। देखिए इधर बारिश, गर्मी से तो राहत मिला है, लेकिन कपड़ा भी सूखना चाहिए ना, अभी कपड़ा सुखाने के लिए। देखिए इधर भी नया घर में भी अब लगा दिए हैं रस्सी कपड़ा सूखने के लिए। और हम लोग का फूल भी कितना सुंदर दिख रहा है, बारिश आ रहा है ना तो पेड़ पौधा कितना अच्छा हो गया कि पूछे में, बहुत अच्छा लग रहा है उसके लिए भी। तो अभी मेरा कपड़ा सूख गया होगा, उठा के ले जाऊँगी। सूख गया है बहुत, 2-3 दिन इधर ही था इसलिए सूख गया। तो चलिए अभी चलते हैं।